दोस्तों आज हम इस होम थिएटर को रिपेयर करेंगे और इसमें सिर्फ हूँ की आवाज़ आ रही है। इसमें ऑडियो कोई भी आउटपुट नहीं हो पा रही है। यदि आप इस होम थिएटर को देखें तो ये स्पाइस कंपनी का है और ये कंपनी मायने नहीं रखती। इसमें 20-30 आईसी लगी होती है, TD 20-30 आईसी। तो आईसी को चेक करना और इस प्रॉब्लम को हम सॉल्यूशन करेंगे कि भाई इसमें से सिर्फ हूँ की आवाज़ क्यों आ रही है, ऑडियो आउटपुट नहीं हो पा रही है। वैसे तो दोस्तों हमने इसे रिपेयर कर लिया है और इसे रिपेयर करने में मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लग गया था, क्योंकि यहाँ पे इसकी सारी सप्लाई वगैरह ओके बन रही थी, फिर भी इसमें ऑडियो आउटपुट में प्रॉब्लम आ रही थी। जब हमने इसकी बैक साइड में खोल के देखा तो यहाँ पे जो इसका रेक्टिफायर वगैरह बना हुआ है, जो कैपेसिटर इसमें लगे हैं 25 वोल्ट के, इन पे भी हमने वोल्टेज चेक की तो वोल्टेज बिल्कुल परफेक्ट। तो यहाँ पे दोस्तों इसके मेन कैपेसिटर पे भी दोनों पे वोल्टेज चेक की और आईसी जो इसमें लगी हैं आईसी की पिन पे भी हमने सारी वोल्टेज चेक की, वोल्टेज सारी प्रॉपर बन रही थी, फिर भी इसमें ऑडियो जो है आउटपुट में क्लियर नहीं आ पा रहा था। तो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहा और यहाँ से सारी वायरिंग चेक की, फिर भी कोई प्रॉब्लम समझ में नहीं आई और ब्लूटूथ कार्ड इसका ऑन हो रहा था। तो इस तरीके की प्रॉब्लम आपके साथ आ सकती है कि सारी चीज़ें सारी वोल्टेज ओके हों, फिर भी हमारा जो आउटपुट में स्पीकर, चाहे बेस वाला हो चाहे वॉल्यूम वाला, तब सिर्फ आवाज़ हूँ की आए और इसमें कुछ आउटपुट ना हो। यदि हम इसमें कोई सॉन्ग प्ले कर भी दें तो सॉन्ग ना बजे और ब्लूटूथ कार्ड से ऑन हो जाए, ऑपरेट हो जाए, ब्लूटूथ कार्ड चालू रहे और ऑन रहे, पर कोई भी इसमें आउटपुट ना हो पाए। तो यहाँ पे हमने एक स्पीकर अलग से लगाया इसकी आईसी की 4थी नंबर पिन पे और ग्राउंड पे एक वायर स्पीकर का कनेक्ट किया और यहाँ से फिर हमने एक स्पीकर इसमें लगा दिया। और किस तरीके से आपको चेक करना है आईसी सही है या फिर नहीं, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों हमें होम थिएटर को ऑन कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा होम थिएटर ऑन हो चुका है और अभी ये रिपेयर हो चुका है, तो ब्लूटूथ मोड इसमें आ गया है। अब यहाँ पे कोई भी एक तार लेना है और आउटपुट में कोई भी एक स्पीकर कनेक्ट कर लें। यदि आप चाहें तो यहाँ पे भी स्पीकर लगा सकते हैं, वैसे मैं डायरेक्ट ही वायर यहाँ पे जोड़ के रखा हुआ हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों अभी ये होम थिएटर ऑन है, तो मैं इसकी जो फर्स्ट नंबर पिन पे जो है एक सुई से टच करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैं यहाँ पे टच करता हूँ तो यहाँ पे ऑडियो आउटपुट होती है। इसका मतलब आईसी हमारी प्रॉपर काम कर रही है। यदि इस तरीके से यदि आपके आईसी में ये हो रहा है, यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे दोस्तों आईसी की पिन नंबर 1 पे जैसे ही हम इसे टच करेंगे तो आप देख सकते हैं इस तरीके की नॉइज़ हमें देखने के लिए मिलती है। अभी ये बेस वाला स्पीकर है और यहाँ पे जो हमारा वॉल्यूम वाला होता है वो यहाँ पे स्पीकर है और ये आईसी, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों आईसी से आउटपुट यहाँ पे हो रहा है। और इसकी जो 3 नंबर की पिन होती है और जो 5 नंबर की पिन होती है, ये वोल्टेज की होती है। एक पिन पे हमारा प्लस वोल्टेज आता है, एक पिन पे माइनस वोल्टेज आता है और वोल्टेज जो है 15 वोल्ट के करीब आपको दिखेगा। प्लस और माइनस वोल्टेज हमेशा सेम रहनी चाहिए। यदि वोल्टेज ड्रॉप या ज़्यादा मिलती है, वैसे तो वोल्टेज ज़्यादातर ड्रॉप की ही इसमें समस्या होती है, क्योंकि यहाँ पे जो 2 कैपेसिटर लगे हैं इनके एक आध कैपेसिटर के वीक हो जाने की वजह से इसमें प्रॉब्लम होती है। तो इस कंडीशन में आप कैपेसिटर को चेंज कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल 101% सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों इसमें प्रॉब्लम ये बन रही थी कि जो हमारे 5 वोल्ट के लिए जो ब्लूटूथ कार्ड के लिए जो वायर आते हैं, वहाँ से हमारा ब्लूटूथ कार्ड ऑन तो हो रहा था, लेकिन इसमें कोई भी ऑडियो आउटपुट नहीं हो पा रहा था इस ब्लूटूथ कार्ड में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने एक अलग से लीड लगाई, जो कि हमने इस साइड पे इस 7805 रेगुलेटर पे डायरेक्टली ही कनेक्ट की। बस सिर्फ इतनी छोटी सी प्रॉब्लम की वजह से दोस्तों ये हमारा होम थिएटर सिर्फ फूं कर रहा था। तो अभी हम आपको कुछ सॉन्ग वगैरह इसमें प्ले करके दिखा देते हैं। अभी ये बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है और हम चेक भी इसको कर चुके हैं। वैसे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा परेशान रहा मैं, करीब 1 घंटे में ये फॉल्ट मेरे को समझ में आ पाया। तो दोस्तों इस तरीके की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए फटाफट से मैं इसमें एक सॉन्ग प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं ब्लूटूथ यहाँ पे कार्ड ऑन है। अब हम इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें सॉन्ग प्ले हो चुका है और यहाँ से अब हम थोड़ा सा वॉल्यूम को बढ़ा लेंगे। तो
तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं वॉल्यूम वगैरह इसमें बिल्कुल क्लियर आ रही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने होम थिएटर को रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।